हेलो फ्रेंड्स, आज की शॉर्ट वीडियो में बात करते हैं सुत्रोक तुलसी सिरप के बारे में, जो कि पिल फार्मास्यूटिकल कंपनी की आती है। 100 ml की पैकिंग में आती है। ये शुगर फ्री सिरप है, जो हमारे खांसी, जुकाम, ड्राई कफ या नाक से पानी आना, छींके आना, उनके लिए बहुत ही अच्छी और बेस्ट सिरप मानी जाती है। इसमें सॉल्ट की बात करें तो लियोसेट्राजिन, हाइड्रोक्लोराइड, डेक्सामेथासोन और हाइड्रोब्रोमाइड, फेनाफेरिन सॉल्ट अवेलेबल रहता है, जो कि हमारे सर्दी, जुकाम, खांसी, नाक से पानी आना, उनके लिए यूज़ में ली जाती हैं। इसकी मार्केट कॉस्ट 120 रुपये है, जो कि आपको हर मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाती है। जानकारी अच्छी लगी दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों।